So hey guys, welcome back to our channel. So it's me और शानवी. So guys, आज मैं जाने वाली हूँ एक बड़े से एडवेंचर पार्क, मतलब कोकोनट आइसलैंड. सबको ही पता होगा वो नया अपडेट आया है. तो मैं नहा के जाऊँगी नहीं, मैं ड्रेस चेंज कर लेती हूँ अपने ट्रांजिशन से. तो गाइज मैं आपको एक चीज़ बताना. तो गाइज आई एम सो सॉरी क्योंकि आज है इंडिपेंडेंस डे. सो हैप्पी इंडिपेंडेंस डे टू ऑल गाइज. सो आई एम सो सॉरी, मैं थोड़ी लेट हो गई, बट चलता है. सो मैं जा रही हूँ अपनी कार में. वहाँ कहाँ? हाँ वही आइसलैंड, क्या कहते हैं उसको, मैं भूल जाती हूँ उसका नाम. और मैं बता देती हूँ आपको, यहाँ पे सबके घर क्यों नहीं है, क्योंकि मैं खुद प्राइवेट सेशन में खेल रही हूँ. बट मेरे पास रोबक्स नहीं है, ठीक है ना, समझाना मत. और ये मैं सोच रहा मेरे पास रोबक्स है. भाई ये क्या है ये? भाई गाइस क्या हो जाता है हर बार मेरे साथ ही, ऐसा क्यों होता है भाई? अरे यार मेरा दिमाग ख़राब हो गया. अरे यार गाइस ये क्या है फालतू सा यार. हट यार पागल. बट मुझे इतना पता है स्टॉक रहा है यहाँ पे. गाइस मैं खुद ही लेती हूँ, यही है मेरे पास लास्ट ऑप्शन. खोलने से क्या जा रहा है, मर थोड़ी ना जाऊँगी. थैंक गॉड वहाँ पे स्टॉप था, वहाँ पे रुक जाती. खैर अब मुझे फिर से जाना पड़ेगा. तो बस की इतनी स्पीड नहीं है जो मेरे को ठोक दे, इसलिए मैं खुद ही चली जाती हूँ. मेरे को बस से भी नहीं जाना क्योंकि इसकी स्पीड इतनी स्लो है. मुझे स्लो स्पीड वाली कुछ चीज़ें ही नहीं पसंद. अरे भाई यार ये हैंग क्यों मारता है, मेरा फ़ोन बहुत ही हैंग मारता है. बट इग्नोर. और ये जो कार की आवाज़ है ना, उसको भी इग्नोर करना, क्योंकि मैं जो थी नहीं इसको वो करने वाली. खैर मैं पहुंच तो चुकी हूँ. अब मैं जल्दी से जाती हूँ, ड्रेस चेंज करके चल जाती हूँ अपने डेस्टिनेशन. गाइस मुझे ज़रूरत नहीं है जो मैं चेंज कर लूँ, बट जाना पड़ेगा मुझे रूम में अपने. तो गाइस अब मैं चेंज करके आ गई, मैं जा रही हूँ. गाइस मैं इतनी वो नहीं हूँ जो मैं गोवा जाऊँ, इसलिए खुद की सिटी में जा रही हूँ. वैसे जो ब्रोक हेवन है वो बहुत छोटी है मेट्रो लाइफ सिटी से. सो इसलिए मुझे ऐसी गेम नहीं पसंद जो बहुत छोटी हो, जिसकी मेट्रो लाइफ सिटी बहुत ही बड़ी है. और दुबई RIP वो भी बड़ी है, ज़्यादा बड़ी नहीं है. लाइफ टुगेदर भी छोटी ही है. खैर बातें करके मैं आ गई हूँ इधर. सो मैं अपने लिए इसके साथ एक थंबनेल ले लेती हूँ क्यूट सा. तो गाइस मैंने थंबनेल भी ले लिया, मैं जा रही हूँ. वैसे लग तो बहुत अच्छा रहा है. 1 2 3. यार क्या ठंडा पानी है भाई, ये ठंडा पानी. और जो कोकोनट आइसलैंड में नहीं आया है वो ज़रूर आना, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा है. और पानी भी अगर रिफ्रेश और ठंडा कूल रहता है. और ज़रूर आना, मैं कह रही हूँ, मेरे कहने में एक बार तो ज़रूर ही आना गाइस.
क्योंकि यहाँ पे बहुत ही मज़ा आता है और फन भी आप करोगे। अपने फ्रेंड्स के साथ आओगे तो और ही मज़ा आएगा। बट मेरे फ्रेंड्स हैं नहीं मेरे साथ जो मेरे साथ घूमे, बट एक आइसक्रीम पार्टी भी हो जाए। तो गाइस मैंने आइसक्रीम भी खा लिया, बस थोड़ा सा भी जा रही हूँ। उसके बाद मैं जाने वाली हूँ स्विमिंग पूल में। स्विमिंग पूल वैसे गाइस कितना जंप मारा। और अब मैं जा रही हूँ वहाँ कहाँ, वही गुआ वाले बीच में। मैं जानती हूँ आप पक गए होंगे ये सुन के, बट आई होप आप पके ना होगे। तो मिलती हूँ मैं आपको वहाँ। गाइस मैं इधर आ चुकी हूँ। सो अब मैं जल्दी से चेंज करते हुए मिलती हूँ। रीड द ट्रांजिशन। सो गाइस मेरी एंट्री देखो। मैं तेरी क्वीन आवे दिल दी कलीन आवे कर दस महिला तेरा मुँह चाहिदा वे मैनू जुत्तियां दी लोड़ नी। सो गाइस आई होप आपको मेरी एंट्री अच्छी लगी हो। सो गाइस ये बहुत ही अच्छा लग रहा है। सो मैं थोड़ा एंजॉय कर लेती हूँ। गाइस इंडिपेंडेंस डे सजाना चाहिए था यार इनको। पता नहीं इंडियन या पाकिस्तानी होंगे ये। गाइस देखो मैंने पहले ही बोला था सजा रखा है इन्होंने इंडियन का। देखो यहाँ पे ऑरेंज, वहाँ पे वाइट, वहाँ पे ग्रीन। पाकिस्तान। तो गाइस मैंने बोला था ना आपको ये पाकिस्तानी है, क्योंकि इन्होंने देखो ये ग्रीन वो कर रखा है। पागल पाकिस्तानी लोग। गाइस जो पाकिस्तानी है वो ज़रा गुस्सा ना हुए, मैं आपको नहीं बोल रही हूँ। गाइस यहाँ पे मज़ा तो बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, बट यार एंजॉय तो करना पड़ेगा ना। गाइस का ठंडा पानी है, ठंडा पानी देख के तो कोई भी शर्मा जाए। वाह यार कितना ठंडा पानी है यार। यहाँ पे सबसे ठंडा पानी है, वहाँ पे तो नहीं था ठंडा पानी, बट यहाँ पे भी बहुत अच्छा है। यहाँ पे भी मैं एक थंबनेल ले लेती हूँ। थंबनेल तो अच्छा आया नहीं, बट जिसके ऊपर चढ़ना है। सो अभी तो मैं थक गई हूँ, मैं अभी चेंज कर लेती हूँ। तो गाइस मैंने अभी चेंज कर लिया क्योंकि मुझे खाना खाना है और 12 बजे तक पार्टी ख़त्म भी होती। सो गाइस भाई यार मुझे बहुत ही भूख लग रही है। सो मिलती हूँ मैं आपको खाना खाने के बाद। सो गाइस मैंने खाना भी खा लिया है। सो अभी मैं जा रही हूँ अपने होटल में। सो मिलती हूँ मैं आपको होटल में। गाइस मैं तो बहुत ही थक गई हूँ और सबसे पहले मैंने जाना ही है, चेंज वेंज भी नहीं करना, मैं सीधा सो ही जाऊँगी। बस मन कर रहा है पूल में नहा लूँ। गाइस मैं अब जा रही हूँ अंदर। और गाइस सच बताऊँ ना, जो आइसलैंड मतलब कोकोनट आइसलैंड वाटर पार्क जो भी हो, अगर आप वहाँ जाओगे तो भाई आप थक के ही आओगे, मेरे को पता है। आप सीधा बिस्तर में हो जाओगे। तो अभी तो मैं जल्दी से चेंज कर लेती हूँ वार्डरोब में जाके। भाई मुझे यहाँ पे कूदना चाहिए। तो गाइस अभी सुबह हो चुकी है, सो अभी मुझे जाना होगा। हाँ यार मुझे ऐसे जाना होगा, बट तो गाइस मैं अभी ड्रेस चेंज करने के बाद जा रही हूँ यहाँ से। तो गाइस मिलती हूँ मैं आपको अपने घर में, क्योंकि मैं इतना रिकॉर्ड नहीं कर सकती, मैं रिकॉर्ड करते करते थक गई हूँ। तो गाइस मैं वीडियो तो अभी एंड कर रही हूँ, मैं घर जाके नहीं कर रही। सो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।